खांसी। अदरक का सूखा हुआ रूप सौंठ होता है। इस सौंठ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें। जब एक चौथाई रह जाए तो इसका सेवन गुनगुना होने पर दिन में 3 बार करें। तुरंत फायदा होगा। काली मिर्च, हरड़े का चूर्ण, अड़ूसा तथा पिप्पली का काढ़ा बनाकर दिन में 2 बार लेने से खांसी दूर होती है। हींग, काली मिर्च और नागरमोथा को पीसकर गुड़ के साथ मिलाकर गोलियां बना लें। प्रतिदिन भोजन के बाद 2 गोलियों का सेवन करें। खांसी दूर होगी। कफ खुलेगा। पानी में नमक, हल्दी, लौंग और तुलसी पत्ते उबालें। इस पानी को छानकर रात को सोते समय गुनगुना पिए। सुबह खांसी में असर दिखाई देगा। नियमित सेवन से 7 दिनों के अंदर खांसी का नामोनिशान नहीं रहेगा।